हेलो दोस्तों, ये सभी आप जो देख रहे हो ये सभी पीसी केस के फीट्स हैं। दैट मीन्स जो कंप्यूटर के कैबिनेट्स होते हैं उसके फीट्स हैं, जो जनरली आप देखोगे। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये कंप्यूटर का एक कैबिनेट है नॉर्मल, और इसमें इस टाइप के फीट्स आते हैं या थोड़े अलग टाइप के भी आते हैं, बट ये छोटे छोटे फीट्स आते हैं जिससे काफ़ी नीचे लोअर एरिया रहता है। और थोड़ा अगर आप यूनिक टच देना चाहते हो तो इस टाइप के आप पीसी केस के फीट्स मंगवा सकते हो आप। तो यहाँ पर हम इसे फिट करेंगे और ये पूरी तरह कस्टमाइज्ड डिज़ाइन है। आप देखोगे ये यहाँ पर आप आराम से जो स्टड है इनमें फिट हो जाएगा। ये स्टड आप देखोगे कैबिनेट में आराम से फिट हो जाता है, और उसके बाद आपको इस प्रकार और स्क्रू से आपको टाइट कर देना है। तो अगर आपको इस टाइप के पीसी केस के फीट्स चाहिए या आप अपने अनुसार कस्टमाइज डिज़ाइन बनवाना चाहते हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। हम इस प्रकार के प्रोडक्ट आपके घर तक डिलीवर करा देंगे।